हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपको एक ऐसा इम्यूनिटी पाउडर बनाना बताऊंगी जो कि हमारी किचन में ही कुछ चीज़ों से हम इसको तैयार कर सकते हैं। और ये इम्यूनिटी पाउडर इतना अच्छा है कि जैसे कि हमारे घर में बच्चे और बड़े बार बार बीमार होते रहते हैं, तो उनको अगर हम आधा चम्मच इम्यूनिटी पाउडर सुबह शाम देंगे तो वे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो चलिए इसके बनाने का मैं आपको तरीका बताती हूँ। इसको बनाने के लिए हमने ली है ये दालचीनी। दालचीनी हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने में काफ़ी हद तक मदद करती है। और ये दालचीनी सूखी लकड़ी जैसी होती है। और ये मैंने ली है हरी इलायची। हरी इलायची हमारे गले की खराश को और हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत ही अच्छी होती है। तो फ्रेंड्स, हमें इस तरह की ये हरी इलायची भी ज़रूर लेनी है। और इसके साथ साथ हमें लेनी है ये काली मिर्च। काली मिर्च हमारे जो छाती में कफ वगैरह जम जाता है उसको निकालने में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और ये मैंने ड्राई जिंजर पाउडर लिया है। आप चाहे तो इसमें सूखा जो अदरक होता है जिसे सौंठ बोलते हैं वो भी ले सकते हैं। तो ये मैंने सौंठ का पाउडर लिया है। तो इन सब चीज़ों को हम मिक्सी में के एक छोटे जार में डाल करके इनका हम पाउडर बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आप इनको पीस करके इसका पाउडर बना करके रख लेते हैं और बच्चे या बड़े को जब भी खांसी जुकाम या गले में खराश की कोई भी शिकायत है तो आप इसको आधा चम्मच डाल करके पानी में इसको काढ़ा बना करके पिएंगे तो इसको से हमें काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए अब हम इसका पाउडर बनाना शुरू करते हैं। तो इसका पाउडर बनाने के लिए मैंने मिक्सी का एक छोटे वाला ये जार लिया है और इसी में ये सारी चीज़ें मैं डाल देती हूँ। तो इस पाउडर को अगर हम डेली लेते रहेंगे तो धीरे धीरे हमारी बॉडी की इम्यूनिटी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और घर में ही रखी इन चीज़ों से हम ये जो काढ़ा बनाएंगे ये हमारे गले की खराश को और गले में जो हमारी दिक्कत होती है उसमें हमें काफ़ी मदद करता है। इस सूंठ का पाउडर भी डाल करके हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे और इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स, मैंने इसको मिक्सी में डाल करके इसका पाउडर तैयार कर लिया है। और इसको हम एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख देंगे। और इसे हमें सुबह शाम ये हमें आधा चम्मच से भी कम इतना हमें लेना है। तो इसको हम एक गिलास पानी में डाल करके पकाएंगे और इसमें हम चीनी की जगह हम गुड़ डाल करके इसको पिएंगे। तो फ्रेंड्स, इसे आप चाय में भी डाल करके पी सकते हैं या फिर चाहे तो आप इसको अपने दूध में भी पका करके पी सकते हैं। तो हमें इसको दोनों टाइम लेना है, इतनी मात्रा में हमें इसे डालना है। तो अगर आप इसको इस तरह से पीते रहेंगे तो आपको सर्दी खांसी जुकाम कभी नहीं होगा। तो ये आजमाया हुआ नुस्खा है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर